So in the last lecture, we were discussing about the string methods. Two methods are left. So we'll be revising those two methods today. Okay. Your first method is split function. Is method ka 12th class mein bahut major role hoga. When you will reach the 12th class, this function will play a very major role. Split function. Split function means किसी particular character से या किसी particular word की occurrence से your string get split into parts. Right? If you are not providing any character or any word as the basis for splitting, with or without space, it will be normal string and resultant string will be printed in form of list having individual words. For example, the string is you are good. You are good. This is the string and I try to split it using the split function, but I am not passing any parameter. It will result into list of elements and each word of the string will be one element of the list. जो आपकी ये string है, इसका एक एक word list का element बन चुका है. इसे list क्यों कह रहे हैं? Because it is the collection of elements enclosed in square brackets. Am I clear, online class? The collection of elements enclosed in the square brackets is list. Collection of elements enclosed in parentheses is a tuple. Agar yehi round brackets ho jaye to ye tuple ban jayega. Square bracket mein enclosed hai to ye list hai. Theek hai? Ab aap dhyan se dekho, aapki string ka har word list ka member ban chuka hai. Okay, now I am giving other modifications of this function. You are good. Split or bracket mein maine space provide kar di. Chahe space do, chahe space na do, your string will be appearing in the list form as collection of elements. Okay. Okay. You are good. Dot split. All right. Just I told you that split means you are dividing or partitioning or you are dividing the string from a particular character. Right? Like suppose I want to split the string from letter O. Check it out. Pehle apni string ko check karo. You are good. O letter se. O letter ki occurrence jahan jahan pe hai. 11th क्लास ध्यान से सुन लो. लेटर ओ की अक्रेंस जहां जहां पर है वहां वहां से स्ट्रिंग को स्प्लिट करना शुरू करो. वाई स्टार्टिंग विद लेटर वाई. ओ आगे ओ को छोड़ दो, स्प्लिट कर दो वहां से. यू था, यू अलग हो गया. उसके बाद कंटिन्यू करो ए आर ई. ए आर ई में ओ नहीं है,
एआरई में ओ नहीं है, तो कंटिन्यू करो, तब तक कंटिन्यू करो जब तक अगला ओ नहीं आता। किससे मेरी बात समझ में नहीं आई? रेज योर हैंड ऑल ऑफ यू, आई विल रिपीट अगेन, लिसन हेयर ऑनलाइन क्लास, योर स्प्लिटिंग कैरेक्टर इज ओ, लेटर ओ, wherever in the string you will find character o, split your string from that point and keep on splitting till you encounter another occurrence of o. Offline class clear hai aapko? Sabse pehle word hai u, y o u, sabse pehle y print hua, then after that o comes, ओ से आपको स्प्लिट करना है, ओ को रिमूव कर दो, जो सेपरेटर करेक्टर है उसको रिमूव करो, देन यू, यू से आपकी अलग स्ट्रिंग शुरू हो गई, तब तक चलते रहो जब तक अगला ओ नहीं आता। ओके, एम आई क्लियर? राइट, अगला ओ यहां पे था, उसके आगे फिर ओ था, तो वो उसने एम्प्टी छोड़ दिया, वो उसने एम्प्टी छोड़ दिया वहां से, उसके बाद अकेला डी इधर आ गया। क्लियर है? एक और एग्जांपल लेके चल रहा हूं मैं, आई एम अ टीचर डॉट स्प्लिट ए लेटर से, I want to split my string from character A. Yes, who will tell the answer? Without pressing the enter key, who will tell the answer? Character A is the separator. Character A is the separator. Yes, Diya. सर पहले आई एस ही प्रिंट होगा, फिर ए ए नहीं प्रिंट होगा, फिर एम आएगा, फिर ए नहीं प्रिंट होगा, फिर टी टी ई प्रिंट होगा, फिर ए नहीं आएगा, फिर सी एच ई आर। आई देन ए कम्स, वहां से वो स्प्लिट होना शुरू हो गया, एम एम अलग हो गया, देन अगेन अ लीव इट, then T E, then again a, split करो वहां से, then C H E R, clear? Am I clear? क्योंकि दो बारी O आ गया ना, वहां पे दो बारी O आ गया और O ही तो splitter है हमारा, splitter is O, एक O तो एक O को आया जब तो split हो गया, second O पे तो empty रहेगा ना फिर। One more string I am taking. Tell me the answer. Aeroplane. Flies. High. Dot split. And splitting character is I. Splitting character is I. Check it out. Aeroplane as it is, because aeroplane word mein I character nahi aata. FL. Ab ye word check karo. I aata hai. To yahan I se split ho raha hai. To ye sari ek string ban gayi. Then I सेपरेटर है उसको छोड़ दीजिए, ई एस एच ये कंबाइन हो गए, देन आई इज अगेन द स्प्लिटर, देन लेफ्ट विद जी एच। एम आई क्लियर? स्प्लिट फंक्शन कहता है कि आपका जो सेपरेटर करेक्टर है ना, वो जहां जहां अकर कर रहा है
उसकी जितनी बार भी अकरेंस है उतनी बार स्प्लिट होगा। ये देखो, एरोप्लेन फ्लाइज हाई, स्प्लिट इफ आई टेक FL, ठीक है। नाउ आई एम नॉट टेकिंग वन सिंगल कैरेक्टर एज सेपरेटर, आई एम टेकिंग डबल कैरेक्टर एज सेपरेटर FL, FL इज माई सेपरेटर। सो IES अलग हो गया, HIGH वो अलग हो गया, ठीक है, क्लियर है, ऑल राइट। सो दिस वॉज योर स्प्लिट फंक्शन। नाउ मूविंग टू द नेक्स्ट फंक्शन, पार्टीशन। पार्टीशन फंक्शन और स्प्लिट फंक्शन में डिफरेंस सुन लो पहले क्या है। स्प्लिट फंक्शन स्प्लिट्स द डाटा एट एवरी अकरेंस ऑफ सेपरेटर। जैसे यहां पे देखो बेटा, जहां जहां आई कैरेक्टर है वहां वहां से आप अपनी स्ट्रिंग को स्प्लिट कर दीजिए। यू स्प्लिट योर स्ट्रिंग एट दैट पॉइंट वेयर एवर यू फाइंड अकरेंस ऑफ सेपरेटर आई। पार्टीशन फंक्शन से स्प्लिट योर डाटा only at the first occurrence of that character। वो character जो आपका separator है उसकी जो first occurrence है सिर्फ वहां पर split करो, बाकी कहीं split नहीं करना। Second, partition function का result हमेशा tuple की form में होगा। It will always will be in the form of tuple and it will always be having three elements, the part before the separator itself and the part after the separator। I just show you by example here, we are working together dot पार्टीशन फंक्शन और मेरा पार्टीशनिंग सेपरेटर है वर्किंग। अब इसका आंसर क्या होगा, वर्किंग इज योर सेपरेटर। इफ वर्किंग सेपरेटर इज अकरिंग मल्टीपल टाइम्स इन योर स्ट्रिंग, ऑफलाइन क्लास सुन लो, इफ वर्किंग सेपरेटर is occurring multiple times in your string, only check its first occurrence. Now it will be in three parts, we are one part, क्योंकि ये working से पहले है, working अपने आप में separator, middle part, then separator के बाद क्या है, together, okay, am I clear? Check it out. It is in form of tuple and it will always have three parts. Separator से पहले वाला हिस्सा, separator खुद अपने आप में, separator के बाद वाला हिस्सा। अब इसी method को आप split method से compare करो। स्प्लिट मेथड कहता है डाटा को स्प्लिट करो एट एवरी अकरेंस ऑफ सेपरेटर, सेपरेटर जहां जहां है वहां से इसको स्प्लिट करो। पार्टीशन फंक्शन कहता है स्प्लिट ओनली एट द फर्स्ट अकरेंस। इन स्प्लिट मेथड द रिटर्न विल बी इन लिस्ट फॉर्म, बट इन पार्टीशन मेथड द रिटर्न स्ट्रिंग वी इन tuple form। Third difference, in the split method the number of elements in the list is equal to the number of words,
जितने वर्ड्स स्प्लिट होंगे उतनी लिस्ट की लेंथ होगी, लेकिन पार्टीशन मेथड में हमेशा तीन एलिमेंट्स का टपल ही रहेगा। ओके, आई एम वर्किंग एज टीचर एंड वर्किंग इन स्कूल डॉट पार्टीशन वर्किंग। ऑनलाइन क्लास जिसे यहां तक लेक्चर क्लियर है रेज योर थंब। दिया, हर्ष, हिमांशु, तरुण, रमनजीत, वृति, मन्नत, अर्शदीप सिंह, गुरसीरत, उर्वी, किंजल, गुरजोत, दिवांशी, रिद्धि, आशीष, ये सारे एब्सेंट हैं, ईशा, समृद्धि, जतिन, जैस्मीन, हरनूर, काव्या, हरनूर कौर इज नॉट इन द क्लास, मयंक कालरा, सान्या इज नॉट इन द लेक्चर, नव्या इज नॉट इन द लेक्चर, अब देखो ध्यान से, ये एग्जाम्पल से आपको पार्टीशन का रोल क्लियर हो जाएगा। वर्किंग हमारा सेपरेटर है, वर्किंग सबस्ट्रिंग हमारा सेपरेटर है, और ये दो बार ही आ रहा है, एक बार इधर एक बार इधर। सबसे पहले जो इसकी अकरेंस है वो ये वाली है, यहां से स्प्लिट करो और तीन हिस्सों में डिवाइड कर दो, वर्किंग से पहले वाला हिस्सा, वर्किंग खुद, वर्किंग के बाद वाला हिस्सा एक साथ। ये देख लो अभी भी तीन एलिमेंट्स का टपल बना है, स्टिल टपल इज ऑफ थ्री एलिमेंट्स ओनली। विनायक क्लियर है? एम आई क्लियर द डिफरेंस बिटवीन स्प्लिट एंड पार्टीशनिंग, पार्टीशन सॉरी। So with this complete chapter of string is finished. All the methods, all the possible methods of string have been discussed with you all. Okay? Clear? Now I would like to start output questions of string. So all of you pay attention carefully. Let me type the question first. All right. Before that, one more practice I want to do. Suppose your string is S equal to, string is amazing factor, S bracket 3:8. What will be the printed string? हम जब ये स्लाइस देंगे तो कौन सी स्ट्रिंग प्रिंट होगी बताइए। स्टार्टिंग फ्रॉम थ्री, स्टार्टिंग फ्रॉम इंडेक्स थ्री, गोइंग टिल 8-1, अपर लिमिट इज नेवर इंक्लूडेड। जब भी रेंज आती है, रेंज की लोअर लिमिट इंक्लूड होती है, अपर लिमिट इंक्लूड नहीं होती, अपर लिमिट से एक कम। सो नाउ टेल मी व्हाट विल बी द प्रिंटेड स्ट्रिंग। यस रिद्धि सर, जेड टू एफ से पहले वाली स्पेस तक। Z I N G and this space, ये वाली स्पेस भी, ये देखो स्पेस दी हुई है उसने। क्लियर? एम आई क्लियर टू ऑल? स्टार्टिंग फ्रॉम इंडेक्स थ्री, गो टिल इंडेक्स सेवन, स्टार्टिंग फ्रॉम
इंडेक्स थ्री गो टिल इंडेक्स सेवन दैट इज एट माइनस वन इक्वल टू सेवन. क्लियर? ऑल राइट. नाउ एस फाइव कोलन लोअर लिमिट इज गिवन अपर लिमिट इज नॉट गिवन. लोअर लिमिट इज प्रोवाइडेड टू यू बट अपर लिमिट इज नॉट प्रोवाइडेड. वॉट इट विल डू? वॉट इट विल डू? यस समृद्धि. सर ये आंसर स्टार्ट होकर लास्ट आर तक जाएगा. यस व्हेन अपर लिमिट इज नॉट गिवन बाय डिफॉल्ट इट गोज टिल द एंड ऑफ द स्ट्रिंग. टिल द एंड ऑफ द स्ट्रिंग स्टार्टिंग फ्रॉम इंडेक्स फाइव इट विल गो टिल द एंड ऑफ द स्ट्रिंग व्हेन हायर लिमिट इज नॉट गिवन. ऑल राइट. Now lower limit is not given. Now lower limit is not given. What will be the answer? Who will tell? What will be the answer? Lower limit is not provided. Only the upper limit is provided. It will start from zero. When lower limit is not given, by default it starts from zero. And goes till n minus 1. So ye kya bana? A M A Z I. Amazi. Okay. Am I clear? Now another. 2:2. 2:2. इसका बताओ मतलब क्या होगा? स्टार्टिंग विद 2, शुरू से नहीं, स्टार्टिंग विद 2, फिर अपर लिमिट दी नहीं हुई. ये देखो इधर 2 से शुरू करो, अपर लिमिट दी नहीं हुई. इट विल गो टिल द एंड ऑफ स्ट्रिंग. द थर्ड वैल्यू गिवन इज द नंबर ऑफ स्टेप्स. बाय डिफॉल्ट इट मूव बाय 1 स्टेप. 2 means it move by 2 step. एक एक छोड़ते जाओ. तो ये क्या बनेगा? चेक करके देखो. शुरू करो 2 से, एक करेक्टर छोड़ के चलो आगे. पहले A आएगा, फिर I आएगा, फिर G आएगा, फिर F आएगा, फिर C आएगा, फिर O आएगा. Am I clear to all? Yes, class. Am I clear? All right. Now let me type one question for practice. Right? This is output question. String equal to input, enter the string. Enter the string. Count equal to 3. While true. जब तक वो false नहीं होता, loop चलता रहे. ठीक है? If string of 0 equal to small a, string equal to string 2:, elif string minus 1 index equal to b,
string equal to string colon 2. Okay. Right. Else count plus equal to 1. Break. Print string. Print count. This is your question. I am giving you 1 minute. Go through the question carefully. आपको एक string input करानी है और ये operations चलाने हैं. Now, possibilities. If inputted string is AA, BB, CC. अगर फर्स्ट टाइम उसने कहा इनपुट द स्ट्रिंग, अगर हम ये वाली स्ट्रिंग इनपुट कराएं तो रिजल्ट क्या होगा. लेट्स स्टार्ट. हमारी स्ट्रिंग है डबल ए डबल बी. इसकी इंडेक्सिंग कर लो, 0, 1, 2, 3, 4, 5 और यहां पे कर लो -1, -2, -3, -4, -5, -6. Right? Then -3, -2, -1. थोड़ा इसको और एक्सपैंड कर लेते हैं. चलो ठीक है. Now while true, अगर स्ट्रिंग का पहला कैरेक्टर स्मॉल ए है, जीरो, जीरो पे अगर स्मॉल ए पड़ा है, यस इट इज ट्रू, यस इट इज ट्रू, तो क्या करना है, ये वाली स्लाइस का रिजल्ट स्ट्रिंग में डाल देना. स्ट्रिंग टू कोलन, कोलन के बाद कुछ नहीं दिया, स्टार्ट विद टू, स्टार्ट फ्रॉम हेयर, बी बी सी सी. तो रिजल्ट क्या आ गया, बी बी सी सी. ठीक है, बी बी सी सी. एलिफ तो चलेगा नहीं, एल्स भी नहीं चलेगा, ऊपर दोबारा गए. अब नई स्ट्रिंग क्या बन गई, नई स्ट्रिंग बन गई ये. राइट, बी बी सी सी, ये आपकी नई स्ट्रिंग बन गई है. राइट, अब इसका करो नेगेटिव इंडेक्स, -1, -2, -3, -4. राइट, क्लियर है. स्ट्रिंग ऑफ जीरो ए के बराबर है, नहीं. स्ट्रिंग ऑफ -1 बी के बराबर है, नहीं. -1 ये है ना, तो एल्स पे जाओ और काउंट को कर दो +1. तो काउंट क्या हो गया, पहले 3 था, +1 किया, काउंट हो गया 4. ठीक है, साथ ही ब्रेक कर जाओ. अब स्ट्रिंग क्या प्रिंट होएगी,
बी बी सी सी, काउंट क्या प्रिंट होगा? फोर. ठीक है, एम आई क्लियर टू ऑल? स्ट्रिंग है ए ए बी बी सी सी, चेक करो, राइट?